आज हम हैं नेचर ट्रेल इन लेक रिज़र्व फॉरेस्ट में। और ये जो फॉरेस्ट ट्रेल है वो बिल्कुल सुखना लेक के साथ ही है। और बिल्कुल सामने इसके जो है वो चंडीगढ़ बर्ड पार्क है। मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने साथी दीपक से कि वो पार्किंग दिखाएं, जो मुश्किल से 50 मीटर दूर पार्किंग है। और आप अपनी व्हीकल यहाँ भी पार्क कर सकते हैं। यहाँ पार्किंग के लिए कोई जगह नहीं है। और ये ट्रेल जो है लगभग 3.5 किलोमीटर लंबा है। और आगे चल के हम और भी इसके बारे में विस्तार में बताएंगे। तो दोस्तों, जो टाइमिंग है वो सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक है। बहुत से लोग यहाँ सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए भी आते हैं। जो लोग पहले सुखना लेक जाते थे, वो नेचर जो लवर हैं, वो अब यहाँ मॉर्निंग वॉक के लिए आते हैं। लेकिन लास्ट एंट्री जो अलाउड है वो 5:30 है और 6 बजे इसको जो है वो क्लोज़ कर देते हैं। शुरू में ही जो है आप देखिए कि एक गाइड जो है वो मैप यहाँ पे डिस्प्ले किया हुआ है। अभी हम इस जगह पे हैं और ये जो रेड आप डॉट्स देख रहे हैं, ये जो है वो ट्रैकिंग जो है वो वे है। इसमें आप देख सकते हैं डाइवर्शन, ये डाइवर्शन जो है फ़िलहाल बंद है। और ये डाइवर्शन भी बंद है क्योंकि यहाँ पे प्लांटेशन हुआ है। तो हम यहाँ से शुरू करेंगे और हम जो है वो लास्ट एंड पॉइंट जो है यहाँ पे आके निकलेंगे। और ये जो है वो डैम का जो एरिया है, जो सुखना लेक डैम है, वो पॉइंट है जहाँ से हम फिर लेक के मेन रास्ते से वापस आएंगे। और अगर आप इधर देखें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने साथी दीपक से कि बिल्कुल साथ ही जो है वो लेक क्लब का जो है वो लॉन टेनिस का कोर्ट है, तो लेक एरिया से बिल्कुल साथ में है। और यहाँ पे ये थोड़ा पुराना ज़रूर है बोर्ड, लेकिन अगर आप टोटल एरिया देखें तो 105.57 हेक्टेयर जो है वो एरिया है टोटल। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा जो है ये फॉरेस्ट ट्रेल है। तो होप आज का ये जो है ट्रैकिंग है वो काफ़ी इंजॉयबल रहेगा। तो फ्रेंड्स, आज का जो ये ट्रैक है जो वो हम यहाँ पे क्लोज़ कर रहे हैं। इस समय हम जो हैं वो लेक के जो है रेगुलेटरी पॉइंट पे पहुँच गए हैं। ये 3 किलोमीटर का ट्रैक था जिसको हमने बहुत एंजॉय किया। अगर आपको भी कभी मौका मिले तो डू विज़िट दिस प्लेस, यू विल डेफिनेटली एंजॉय। थैंक यू।
सो गाइज अभी हम यहाँ पे सुखना लेक के एंड पॉइंट तक पहुँचे हैं और हमारा ट्रैक यहीं तक था, हमने कंप्लीट कर लिया और थोड़ा सा हमने अभी स्नैक्स वगैरह लिए थे यहाँ पे और अभी फाइनली हम जा रहे हैं अपने अपने घर। तो मेरे टीम मेंबर्स बताएंगे कि कैसा एक्सपीरियंस रहा सबका। एक्सेलेंट। बढ़िया था, ट्रैकिंग का अच्छा एक्सपीरियंस था। मस्त